मिस्टर सोहन बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। और आपको हैप्पी न्यू ईयर बोलना है सोहन बाबू। अपना फ़ोन को रिसीव करो सोहन बाबू और हैप्पी न्यू ईयर आपको बोलना है। नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाइयाँ। मिस्टर सोहन बाबू, नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं, ताबड़तोड़ बधाइयाँ। हैप्पी न्यू ईयर सोहन बाबू, नया साल मुबारक हो। दिल से मुबारक हो सोहन बाबू, दिल से मुबारक हो। आपको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं, ढेर सारी बधाइयाँ, ढेर सारी।